Hello everyone, this is Sarthak Sharma and in this video we are going to discuss current affairs for 29th June 2018, 29 June 2018 से जितने भी current affairs के topics हैं जिनसे competitive exams में questions बनने की सबसे ज्यादा उम्मीद है, वो सभी questions हम इस video में आपके साथ discuss करेंगे, plus हम करेंगे उनका detailed analysis और जानेंगे उनका background भी। साथ ही इस वीडियो के एंड में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर अगर आपको पता है तो वो आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है एंड उसका जो सॉल्यूशन है वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। सो दिस वाज द क्वेश्चन फ्रॉम आवर लास्ट वीडियो एंड द क्वेश्चन वाज हु हैज रिसेंटली बिकम द फर्स्ट इंडियन वुमन लॉयर टू बी डायरेक्टली अपॉइंटेड एज द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। हाल ही में किस महिला लॉयर को पहली बार, वो पहली ऐसी महिला लॉयर बनी है जिन्हें सुप्रीम कोर्ट का जज नियुक्त किया गया है डायरेक्टली। एंड योर ऑप्शंस वर ए नीरू चड्ढा, बी इंदु मल्होत्रा, सी सुजाता, वी मनोहर और डी ज्ञान सुधा मिश्रा। सो फ्रेंड्स द करेक्ट आंसर इज बी इंदु मल्होत्रा। एंड मैं आपकी जानकारी के लिए आपको बता देता हूँ दैट दिस क्वेश्चन वाज रिसेंटली आस्क्ड इन द एचपीएएस एग्जाम, दैट इज हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज एग्जाम, एंड आई हैव कॉपीड दिस क्वेश्चन, द सेम क्वेश्चन फ्रॉम देयर। सो दिस शोज द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस क्वेश्चन, दिस न्यूज अबाउट इंदु मल्होत्रा इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड एंड आई एम श्योर दिस विल बी आस्क्ड इन वेरियस एग्जाम्स। So let's take a look at the background of this as well. So the Supreme Court Collegium led by Chief Justice of India CJI Deepak Misra had unanimously recommended name of Senior Advocate Indu Malhotra for appointment as a judge of Supreme Court and hence she has become the first woman Indian lawyer to be appointed directly as the judge of Supreme Court. Plus you should know what is Supreme Court Collegium. First of all, it is not a constitutional body and ये convention है जो Supreme Court ने खुद बनाया है and इस convention में there are 5 members, that is the CJI plus 4 senior most judges of the Supreme Court जो कि तय करते हैं किन judges को जो है या किन advocates को जो है appoint करना है as judge ऑफ सुप्रीम कोर्ट या फिर किसका ट्रांसफर होना है। दीज ऑल आर रिकमेंडेड बाय कोलिजियम एंड फाइनल डिसीजन इज टेकन बाय प्रेसिडेंट। सो द प्रेसिडेंट अपॉइंट्स द जजेस एंड द रिकमेंडेशंस आर गिवन बाय द सुप्रीम कोर्ट कोलिजियम। एंड ओवरऑल अबाउट इंदु मल्होत्रा, शी विल बी द 7th वुमेन जज इन सुप्रीम कोर्ट सिंस इट वॉज एस्टेब्लिश्ड। So we should know when Supreme Court of India was established. It was 26th January 1950, that is the Republic Day of India, when the Supreme Court of India was established. And in 1989, Justice M. Fatima B.V. became first woman judge in Supreme Court. So remember this fact as well. And at present, Justice R. Banumathi is the lone woman judge in Supreme Court, which currently has a strength of 25 judges of total sanctioned strength of 31. So the total strength of the Supreme Court is 31. Out of these 31, 25 spaces have been occupied and one of them is Justice R. Banumathi, and she is the only woman judge at present in Supreme Court. सो होता ये है कि सुप्रीम कोर्ट के लिए जो जजेस अपॉइंट होते हैं वो उनके लिए डिफरेंट क्वालिफिकेशंस है। फॉर एग्जांपल वो कोई लॉयर होने चाहिए या फिर किसी चीफ जस्टिस होने चाहिए किसी हाई कोर्ट के या जजेस होने चाहिए। सो ऐसा पहले हो चुका है कि जो वुमेन चीफ जस्टिसेस हैं ऑफ हाई कोर्ट्स वो बनी हैं सुप्रीम कोर्ट की जज, बट दिस इज़ द फर्स्ट टाइम दैट अ लॉयर हैज़ बीन appointed, a woman lawyer has been appointed directly as the judge of the Supreme Court. Plus try to remember this also, the motto of Supreme Court, this can be asked in exams and the motto is yato dharma stato jayah,
that is yato dharmas tato jayah, which means where there is truth there is victory, ya fir hum kahe to satya ki jeet, and Supreme Court of India is the guardian of our constitution, and Supreme Court is the guardian of the fundamental rights. Aur agar kisi individual ke fundamental rights violate hue hain to wo directly ja sakta hai Supreme Court ke paas appeal lekar ke, and this itself is the fundamental right of that individual. So this was all about Supreme Court and this article, and let's move on to our first question for today. So our first question is, which project has won gold award in infrastructure sector in the recently concluded 52nd Scotch Summit 2018? हाल ही में हुए 52nd स्कॉच समिट में किस प्रोजेक्ट को गोल्ड अवार्ड मिला है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर कैटेगरी में? एंड योर ऑप्शंस आर ए गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, बी भारतमाला, सी सागरमाला और डी सेतु भारतम. सो फ्रेंड्स, द करेक्ट आंसर इज सी सागरमाला. प्लस दीज ऑल प्रोजेक्ट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज जो है इनके ऊपर जो है इंडिया की इकोनॉमी वो बेस्ड है इन फ्यूचर. तो मैं आपको बता देता हूँ. सो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो है ये एक हाईवे प्रोजेक्ट है, एंड इट जॉइंस द फोर मेट्रो सिटीज ऑफ इंडिया, दैट इज न्यू दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई. सो रिमेंबर दिस. एंड भारत माला इज ऑल्सो अ हाईवे प्रोजेक्ट ओनली, बट इट जॉइंस द बॉर्डर एरियाज ऑफ लाइक नेपाल एंड भूटान, बांग्लादेश, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया एंड दिस पाकिस्तान बॉर्डर हेयर. सो इट जॉइंस दीज एरियाज. एंड सागरमाला वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट स्लाइड. एंड अबाउट सेतु भारतम, सो इट इज ऑल्सो अ प्रोजेक्ट. दिस प्रोजेक्ट इज टू मेक ऑल नेशनल हाईवेज फ्री फ्रॉम द रेलवे क्रॉसिंग्स. सो दिस प्रोजेक्ट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट एंड इट वॉज लॉन्च्ड इन 2016. एंड प्लस जो 52nd स्कॉच समिट 2018 है, इससे हमने पहले भी एक क्वेश्चन डिस्कस किया है, एंड द क्वेश्चन वॉज सी एम ऑफ द ईयर अवार्ड जो कि मिला है वसुंधरा राजे को, एंड शी इज द करेंट चीफ मिनिस्टर ऑफ राजस्थान. एंड लेट्स टेक ए लुक एट द बैकग्राउंड of this Sagarmala project, this award. So the Ministry of Shipping's flagship program for port-led prosperity, that is Sagarmala. So it is a port project for developing ports in India. It received the gold award in the infrastructure sector in the recently concluded 52nd Scotch Summit 2018 in New Delhi. So this summit was held in New Delhi. And the Sagarmala program also received the Order of Merit at this summit. So there are two awards won by this Sagarmala program, that is the Gold Award and the Order of Merit. And the Scotch Awards recognize leadership and excellence in accelerating socio-economic changes, and these awards have become a benchmark of best practices in India in fields of governance, infrastructure, finance, banking, technology and corporate citizenship, economics and inclusive growth. ये हमने पहले भी डिस्कस किया है. सो ट्राई टू रिमेंबर दिस अबाउट स्कॉच अवार्ड्स. एंड स्कॉच ग्रुप इज अ थिंक टैंक डीलिंग विद सोशियो इकोनॉमिक इश्यूज विद अ फोकस ऑन इंक्लूसिव ग्रोथ सिंस 1997. प्लस अबाउट दिस सागरमाला प्रोजेक्ट, so this project is to develop mega ports in India, and it is an around rupees 8 trillion project. So it is a huge project, and under this project, this Sagarmala project, 14 coastal economic zones will be developed in India. So try to remember these facts about Sagarmala as well, and let's move on to our next question. So our next question is, which ministry has proposed a draft bill to repeal the UGC and set up
HECI. UGC is Universities Grant Commission and HECI is Higher Education Commission of India. तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि हाल ही में किस मिनिस्ट्री ने एक ड्राफ्ट बिल तैयार किया है यूजीसी को हटाकर एचईसीआई सेटअप करने के लिए. एंड योर ऑप्शंस आर ए मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी दैट इज ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, बी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, सी मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस एंड डी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस. सो फ्रेंड्स द करेक्ट आंसर इज ए मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी एंड आर मिनिस्टर फॉर एचआरडी इज प्रकाश जावड़ेकर. सो यू शुड नो दिस. एंड द मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स इज राजनाथ सिंह एंड मिनिस्टर ऑफ लॉ एंड जस्टिस इज रविशंकर प्रसाद एंड द मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस इज अरुण जेटली. So let's take a look at the background. So this move aims to reform higher education in India. This bill to repeal the UGC and set up HECI. And जो इसका aim है वो है higher education में reforms लाने के लिए India में. And the HRD minister Prakash Javadekar stated that the draft act is in accordance with the commitment of government for reforming the regulatory systems that provide for more autonomy and facilitate the holistic growth of the education system. So, ज़्यादा से ज़्यादा independence देने के लिए और education system की growth के लिए जो है ये कदम उठाया जाएगा, ये bill जो है present किया जाएगा. And the act entitled Higher Education Commission of India Act 2018, Repeal of University Grants Commission Act revamps UGC Act of 1951 and its parent legislation completely. So, ये पूरी तरह से repeal हो जाएगा and HECI setup होगा. The HECI Act 2018 is expected to be introduced in Parliament in the upcoming monsoon session. There are three sessions of the Parliament which are the budget session, monsoon session and winter session. तो जो monsoon session है वो शुरू होने वाला है और इसी session में जो है ये bill रखा जाएगा Parliament में. Plus, the new body that is HECI will not have the authority to release grants and grants would be released directly from the Ministry of HRD. तो जो UGC था उसके पास power थी grants release करने की, but HECI के पास ये power नहीं होगी. And earlier UGC used to inspect institutions for quality and academics standards. So, ये सब जो function है ये Ministry of HRD perform करेंगी and जो HECI होगा वो सिर्फ higher education पे concentrate करेगा और इन सब functions पर नहीं. So, this is all about this and let's move on to our next question. So, our next question is the 2018 Kabir Mahotsav has started in which state to mark the 500th death anniversary of mystic poet and saint Kabir Das. Kabir Das ji ki 500vi punya tithi par 2018 कबीर महोत्सव जो है वो किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है. एंड योर ऑप्शंस आर ए बिहार, बी उत्तर प्रदेश, सी झारखंड और डी छत्तीसगढ़. सो फ्रेंड्स द करेक्ट आंसर इज बी उत्तर प्रदेश. सो टू मार्क द 500th डेथ एनिवर्सरी ऑफ मिस्टिक पोएट एंड सेंट कबीर दास, Prime Minister Narendra Modi has inaugurated the two-day Kabir Mahotsav at Maghar in Sant Kabir Nagar district of Uttar Pradesh on June 28, 2018. So, इससे आपको दो-तीन facts जो हैं वो याद करने हैं. पहला ये है कि this is the 500th death anniversary of Kabir Das and this Mahotsav is being organized at the Maghar. This is the name of the place in the Sant Kabir Nagar district of Uttar Pradesh. And this function, Kabir Mahotsav, has been inaugurated by our Prime Minister Narendra Modi. And the festival organized by the Union Culture Ministry will feature folk music, dance performances and musical theatre in which artists from all over the country will participate. And Mr. Modi also visited the Sant Kabir cave and unveiled a plaque
to mark the laying of foundation stone of the Kabir Academy, which will highlight the great saint's teachings and philosophy. तो कबीर अकेडमी का जो है वो फाउंडेशन स्टोन भी रखा है मिस्टर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने. सो आप ये भी याद रखिए. एंड प्लस जैसे कि ये 500th डेथ एनिवर्सरी है, सो मैंने कबीर दास जी का दोहा यहाँ पर लिखा है जो मुझे लगा कि स्टूडेंट्स की सिचुएशन के लिए काफ़ी अच्छा रहता है. सो इट इज़ धीरे धीरे से मना, धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए. और इसका अर्थ है कि मन में धीरज रखने से सब कुछ होता है. अगर कोई माली किसी पेड़ को 100 घड़े पानी से सींचने लगे तब भी फल तो ऋतु आने पर ही लगेगा. सो ऑल अबाउट पेशेंस, इसमें पेशेंस की बात की गई है इस दोहे में, और स्टूडेंट्स के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है पेशेंस का होना. हमें पता है काफ़ी स्टूडेंट्स काफ़ी सालों तक जो है वो अपनी तैयारी करते रहते हैं एग्ज़ाम्स की, बट अगर पेशेंस नहीं है तो कुछ भी नहीं है. सो ट्राई टू हैव सम पेशेंस और आपको सफलता ज़रूर मिलेगी जो आप इतनी मेहनत करते हैं. एंड दिस महोत्सव इज़ बीइंग ऑर्गेनाइज्ड इन उत्तर प्रदेश. सो लेट्स टेक अ लुक एट सम फैक्ट्स अबाउट उत्तर प्रदेश. सो दिस स्टेट हेयर इज़ उत्तर प्रदेश एंड द कैपिटल इज़ लखनऊ. And the current chief minister is Yogi Adityanath. And the governor of UP is Ram Nayak. And state animal is Barasingha. State bird is Saras crane. State flower is Palash. And state tree is Ashoka. So try to remember these facts about Uttar Pradesh. And let's move on to our next question now. Our next question is, which state government has announced a new scheme called Kanya Van Samruddhi Yojana? किस राज्य सरकार ने कन्या वन समृद्धि योजना जो है अनाउंस की है? एंड योर ऑप्शंस आर ए बिहार, बी महाराष्ट्र, सी झारखंड और डी राजस्थान. सो फ्रेंड्स द करेक्ट आंसर हेयर इज बी महाराष्ट्र. And the Maharashtra government has announced a new scheme called the Kanya Van Samruddhi Yojana, wherein farmers' families where girl children are born will be given saplings for plantation. तो इससे दो फायदे हैं. एक तो जो हमारी जो girl population है, woman population है, उसको बढ़ावा मिलेगा. Plus ये जो पेड़ लगाए जाएंगे इससे जो है हमारे environment को भी काफ़ी फायदा होगा. And the purpose of the scheme is to empower women and promoting tree plantation, as I said. And the farmer family blessed with a girl child between April 1 and March 31 can make an application with the Gram Panchayat, after which they will get 10 saplings free of cost from the forest department. So these are the norms of this scheme. And the saplings will be of different varieties including teakwood, mango, jackfruit, black plum and tamarind. And the scheme will be applicable for maximum 2 girls. अगर 2 girls से ज़्यादा होती हैं तो उसके बाद आपको ये सुविधा नहीं मिल पाएगी. And it is expected that at least 2 lakh farmers families will benefit from the scheme every year. तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे कितने ज़्यादा पेड़ लग पाएंगे और एनवायरनमेंट को कितना फ़ायदा होगा. प्लस दिस जो ये योजना है, दिस स्कीम इज़ इन अकॉर्डेंस विद द INDCs ऑफ द इंडिया. INDCs आर द इंटेंडेड नेशनल डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस. तो जो ये INDCs हैं ये इंडिया ने अनाउंस किए थे COP21 में, Conference of Parties 21, which held in Paris in 2015. And इसमें जो इंडिया ने जो अपनी बात रखी थी, तो इंडिया ने कहा था that India will create an additional carbon sink of 2.5 to 3 billion tons of CO2 by 2030. और उसके लिए इंडिया को लगाने होंगे पेड़ ये कार्बन सिंक बनाने के लिए, और उस इन INDCs को कंप्लीट करने के लिए ये जो स्कीम है ये काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकती है. प्लस ये स्कीम महाराष्ट्र की है, तो महाराष्ट्र के बारे में भी देख लेते हैं फैक्ट्स. दिस स्टेट हेयर इज़ महाराष्ट्र एंड द कैपिटल इज़ मुंबई.
and current chief minister is Devendra Fadnavis and the governor is C. Vidyasagar Rao. The state animal is Indian giant squirrel. State bird is yellow-footed green pigeon. State flower is Jarul, which is also called Pride of India. And state tree is mango. And scientific name of mango is Mangifera indica. So this is all about it. And let's move on to our next question now. Our next question is, who has broken the legendary Sri Ram Singh's 4-decade-old 800-meter national record at the 58th National Interstate Senior Athletics Championships 2018? जो 58th National Interstate Senior Athletics Championships हो रही हैं 2018 में, उसमें किसने 800-meter का नया national record बनाया है श्री राम सिंह के लगभग 40 साल पुराने record को तोड़कर? And your options are A. संग्राम सिंह, B. जिंसन जॉनसन, C. अर्का भट्टाचार्य और D. मोहम्मद अफसल. So friends, the correct answer is B. जिंसन जॉनसन. And let's take a look at the background of this story. So जिंसन जॉनसन, who is representing Kerala, so he is from Kerala, and this can be asked, this fact, this particular fact that he is from Kerala can be asked in any competitive exam. And he has broken the legendary Sri Ram Singh's 4-decade-old 800-meter national record at the 58th National Interstate Senior Athletics Championships in Guwahati on June 27, 2018. So, jo ye championship hai, ye Guwahati mein ho rahi hai, and Guwahati is in Assam. You should know this. And जिंसन जॉनसन क्लॉक्ड 1:45.65 टू क्लिंच द गोल्ड इन मेंस 800 मीटर टाइटल एंड टू बेटर द अर्लियर रिकॉर्ड ऑफ 1:45.77 इन द नेम ऑफ श्री राम सिंह सेट ड्यूरिंग द 1976 ओलंपिक गेम्स. तो 1976 ओलंपिक गेम्स में इंडिया का नेशनल रिकॉर्ड बना था जो श्री राम सिंह ने बनाया था. एंड द ड्यूरेशन वॉज दिस, टाइमिंग वॉज दिस, और इसको रिकॉर्ड को तोड़ करके जो नया रिकॉर्ड बना है वो इस टाइमिंग से बना है. एंड न्यू रिकॉर्ड होल्डर इज जिंसन जॉनसन नाउ. एंड ही आल्सो बुक्ड अ टिकट फॉर द एशियन गेम्स एज द क्वालिफिकेशन मार्क इज 1:47.5. तो वो क्वालिफाई कर गए हैं एशियन गेम्स के लिए. एंड जैसे मैंने आपको अपनी पिछली वीडियोज में भी बताया था कि जो एशियन गेम्स हैं वो आगे होने वाले हैं जकार्ता में. एंड जकार्ता इज़ द कैपिटल ऑफ इंडोनेशिया, वी नो दिस. और जो इस चैम्पियनशिप में जो सीनियर एथलेटिक चैम्पियनशिप्स है इनमें जो खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म करेंगे उन्हें ही चांस मिलेगा आगे एशियन गेम्स में इंडिया को रिप्रेजेंट करने का. सो दिस इज ऑल अबाउट इट एंड लेट्स मूव ऑन टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ. सो आर नेक्स्ट क्वेश्चन सेज, अकॉर्डिंग टू data on language released as part of census 2011, which is the most spoken language in India? census 2011 के data के मुताबिक भारत में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली जो भाषा है वो कौन सी है? and your options are A. Bengali, B. Marathi, C. Hindi और D. Telugu. so friends, the correct answer is C. Hindi. and let's take a look at the background. So according to data on language released by the Union government as part of the census 2011, Hindi is the most spoken language in India. And as per data, the percentage of Indian population with Hindi as their mother tongue has risen to 43.63% from 41.03% in 2001. So ये जो population है जिनकी mother tongue हिंदी है वो 2001 census में 41.03% थे और ये बढ़ करके 2011 census में 43.63% हो गए हैं. And Bengali has taken the second spot followed by Marathi, Telugu, Tamil and Gujarati. तो सबसे ज़्यादा बोली जाती है हिंदी, उसके बाद Bengali, फिर मराठी, फिर तेलुगु, फिर तमिल एंड गुजराती. एंड
प्लस फ्रेंड्स, मैं आपको एक और चीज़ यहाँ पर बताना चाहूँगा, बिकॉज मोस्ट ऑफ द नॉर्थ इंडियंस जो हैं उन्हें साउथ इंडियंस लैंग्वेजेस के बारे में इतना ज़्यादा पता नहीं होता। हम बस ये बोल देते हैं कि साउथ इंडियन मूवी आ रही है, बट इन साउथ इंडिया देर आर सेवरल लैंग्वेजेस विच आर स्पोकन इन साउथ इंडिया। तो मैं वो कुछ आपको बता देता हूँ, लाइक मलयालम जो है इट इज़ मोस्टली स्पोकन इन केरला, एंड जो तमिल लैंग्वेज है इट इज़ मोस्टली स्पोकन इन तमिलनाडु, एंड जो तेलुगु लैंग्वेज है इट इज़ मोस्टली स्पोकन इन आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना रीजन, एंड जो कन्नड़ लैंग्वेज है इट इज़ मोस्टली स्पोकन इन कर्नाटका रीजन, एंड कोंकणी जो लैंग्वेज है इट इज़ मोस्टली स्पोकन इन गोवा महाराष्ट्र एंड कर्नाटका रीजन मोस्टली। सो यू शुड एटलीस्ट नो दीज लैंग्वेजेस जो साउथ इंडिया में बोली जाती हैं। एंड उर्दू इज द सेवेंथ मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज इन इंडिया, वाइल संस्कृत वॉज द लीस्ट स्पोकन ऑफ द कंट्रीज 22 शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस। सो देर आर 22 लैंग्वेजेस इन द शेड्यूल 8 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। शेड्यूल 8 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद द इंडियन लैंग्वेजेस, एंड देर आर 22 लैंग्वेजेस एट प्रेजेंट इन दिस शेड्यूल। प्लस यू शुड रिमेंबर एटलीस्ट दीज टू, दैट हिंदी इज द मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज एंड संस्कृत इज द लीस्ट स्पोकन लैंग्वेज इन इंडिया एज पर सेंसस 2011। एंड आउट ऑफ अनशेड्यूल्ड लैंग्वेजेस, जो कि लैंग्वेजेस शेड्यूल 8 में नहीं है, द मोस्ट स्पोकन लैंग्वेज वॉज भीली और भिलोदी विच इज़ नेटिव टू राजस्थान विद 1.04 करोर स्पीकर्स, एंड इज फॉलोड बाय गोंडी विद 29 लाख स्पीकर्स, एंड भील्स एंड गोंड्स आर वन ऑफ द लार्जेस्ट ट्राइब्स इन इंडिया। सो ट्राई टू रिमेंबर दिस फैक्ट एज वेल, एंड लेट्स मूव ऑन टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन। नाउ आर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, चाइना हैज प्रपोज्ड अ न्यू डायलॉग मैकेनिज्म ऑफ 2+1 फॉर्मेट, एंड इन दिस डायलॉग मैकेनिज्म 2 स्टैंड्स फॉर चाइना एंड विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री। सो जो चाइना है उसने हाल ही में 2+1 फॉर्मेट जो है उसका मैकेनिज्म जो है वो बताया है, एंड जिस इस 2+1 फॉर्मेट में 2 जो नंबर है उसमें चाइना के साथ कौन सी कंट्री है, एंड योर ऑप्शंस आर ए नेपाल, बी भूटान, सी इंडिया और डी रशिया। सो फ्रेंड्स, द करेक्ट आंसर इज सी, दैट इज इंडिया, एंड द स्पिरिट ऑफ द वुहान इनफॉर्मल समिट इकोड स्ट्रांगली ड्यूरिंग द विजिट ऑफ नेपाल प्राइम मिनिस्टर केपी शर्मा ओली टू बीजिंग, विद चाइना प्रपोजिंग अ न्यू डायलॉग मैकेनिज्म दैट वुड ऑल्सो इन्वॉल्व इंडिया। सो दिस पैराग्राफ आई हैव कॉपीड फ्रॉम द हिंदू, दैट्स वाई इट्स लैंग्वेज इज सो सोफिस्टिकेटेड, एंड द फैक्ट्स फ्रॉम हेयर आर दैट केपी शर्मा ओली जो है वो प्राइम मिनिस्टर हैं नेपाल के, और वो हाल ही में बीजिंग के दौरे पर गए थे जिसमें जो वुहान इनफॉर्मल समिट हुआ है, एंड इस ही समिट में चाइना ने जो है ये प्रपोज किया है अपना 2+1 मैकेनिज्म, एंड अंडर दिस चाइनीज प्रपोजल चाइना एंड इंडिया कैन जॉइंटली कंडक्ट अ डायलॉग विद अ थर्ड रीजनल कंट्री। तो आप ये मत समझिए कि 2 में तो चाइना और इंडिया है और जो 1 है उसमें नेपाल है, नो, जो 2 है उसमें तो इंडिया और चाइना ही है, बट 1 में जो है वो कोई भी थर्ड रीजनल कंट्री हो सकती है जिसके लिए इंडिया और चाइना जो है कोलैबोरेशन में काम करेंगे और जॉइंटली काम करेंगे उस कंट्री के डेवलपमेंट के लिए। सो दिस प्रपोजल हैज़ बीन गिवन बाय चाइना इन द वुहान इनफॉर्मल समिट, एंड दीज फैक्ट्स, ट्राई टू रिमेंबर दीज फैक्ट्स अबाउट चाइना। सो चाइनीज प्रेजिडेंट इज जी जिनपिंग एंड चाइनीज प्राइम मिनिस्टर इज ली केकियांग, चाइनीज कैपिटल इज बीजिंग एंड चाइनीज करेंसी इज रेनमिनबी। एंड अबाउट नेपाल, तो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली, खड़ग प्रसाद शर्मा ओली, एंड द प्रेजिडेंट ऑफ नेपाल इज विद्या देवी भंडारी, एंड कैपिटल इज काठमांडू एंड करेंसी इज नेपालीज रुपी। सो दीज ऑल फैक्ट्स, एटलीस्ट दीज फैक्ट्स यू शुड नो, एंड लेट्स मूव ऑन टू आर नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। सो
This is the last question for today. And the question says, which country has been recently placed in the grey list by FATF? FATF ने हाल ही में किस देश को अपनी ग्रे लिस्ट में ऐड किया है? And your options are A, India, B, Pakistan, C, Nepal और D, Bhutan. So friends, the correct answer is B, Pakistan, and the full form of FATF is Financial Action Task Force. So this can also be asked in competitive exams. So you should know the full form of FATF. And this is the background story. So Pakistan has been placed on the grey list by the Financial Action Task Force, that is FATF, for failing to curb anti-terror financing despite its diplomatic efforts to avert the decision. So Pakistan ne kafi koshish ki ki unke upar ye jo grey list hai usme inhe add nahi kiya jaye, but fir bhi FATF ne Pakistan ko apni grey list mein add kiya hai. And the reason is for failing to curb anti-terror financing despite its diplomatic efforts. So finally hum yahan se keh sakte hain ki world mein jo desh hai wo maan rahe hai is baat ko ki Pakistan aisi country hai jo terror ko finance karti hai. And the decision was taken at the Global Financial Watchdog FATF plenary session in Paris, where Finance Minister Shamshad Akhtar represented Pakistan. So he is the Finance Minister of Pakistan, not much important, but this session took place in France or Paris, and Paris mein hi headquarters hai FATF ke, so you should know this. And Pakistan remained on the FATF grey list from 2012 to 2015. So same reasons ke liye 2012 se 2015 mein bhi Pakistan grey list mein reh chuka hai. And the process began in February 2018 when FATF approved the nomination of Pakistan for monitoring under its International Cooperation Review Group, ICRG, commonly known as the grey list. तो जो grey list है उसका जो असली नाम है वो ICRG है, and these are not any sanctions. तो इसके अगर ये grey list में पाकिस्तान को add कर दिया गया है तो इससे कोई sanctions नहीं लगेंगे पाकिस्तान पर, but जो FATF है वो it will keep an eye on Pakistan कि वो further जो है जिस वजह से उस पर उसे grey list में add किया गया है, that is anti-terror financing जो है जिसकी वजह से ऐड किया गया है ग्रे लिस्ट में, सो वो उसको ख़त्म करता है या आगे भी बढ़ावा देता है. और अगर पाकिस्तान आगे भी टेरर फाइनेंसिंग को बढ़ावा देगा सो उस केस में एफएटीएफ उसके पाकिस्तान के ऊपर सैंक्शंस भी लगाएगा और उसको अपनी ब्लैक लिस्ट कैटेगरी में भी डाल देगा. सो फिलहाल अभी के लिए पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में ऐड किया गया है. एंड द एफएटीएफ इज़ एन इंटर गवर्नमेंटल बॉडी इस्टेब्लिश्ड इन 1989 टू कॉम्बैट मनी लॉन्ड्रिंग, terrorist financing and other related threats to the integrity of the international financial system. And FATF do not works under the United Nations. It is an independent organization and it is an intergovernmental multi-member body. So you should remember this about FATF. And friends, with this we have come to the last section of our video, that is the question of the day. And this is quite an easy question but important as well. And the question says, which of the following is the largest terrestrial national park in India? Bharat ka sabse bada national park kaun sa hai? And your options are A, Jim Corbett National Park, B, Hemis National Park, C, Indravati National Park or D, Namdafa National Park. So friends, if you know the answer of this question, तो इसका आंसर जो है वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए. एंड इसका जो सॉल्यूशन है वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा. सो फ्रेंड्स, दिस इज़ ऑल फॉर टुडे एंड आई होप यू लाइक दिस वीडियो. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है देन प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स एंड प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल. प्लस अगर आपके कोई भी सजेशंस हैं तो वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए. फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच एंड हैव अ वेरी नाइस डे.